सब्सक्राइब करें, प्लीज़ लाइक करें, प्लीज़ कमेंट करें, बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो से आप आगाह हों। इलियास दवाखाना। गले की खराश, इक़साम, अलामात, इलाज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। नाज़रीन, आज जिस मौजू के बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो है गले की खराश, इसकी इक़साम, इसकी इलामात और इसका नुस्खा या इसका इलाज। नाज़रीन, ये बड़ा ही दिलचस्प मौजू है। नाज़रीन, गला जो है ये बहुत आम है, गले की ख़राबी या गले में खराश होना। आपने देखा होगा बाज़ औक़ात कि उलमा बयान करते करते एक चुटकी मुंह में डालते हैं, कहते हैं दरूद पाक पढ़ो तो गला उनका बैठ जाता है। जब चुटकी डालते हैं तो गला उनका खुल जाता है। बाज़ गाने वाले भी ऐसा ही करते हैं, इससे आवाज़ भी सही निकलती है, इससे गला भी सही रहता है, खांसी का मसला भी ज़्यादा नहीं होता। तो नाज़रीन, इसके लिए हमारा भी एक नुस्खा है। नाज़रीन, वो नुस्खा देख लें क्या है। नुस्खे में है नंबर 1 छोटी इलायची, नंबर 2 सफ़ेद नमक, नंबर 3 काली मिर्च। नाज़रीन, इन तीनों चीज़ों को, छोटी इलायची, सफ़ेद नमक और काली मिर्च, इनको बराबर वज़न लेना है। लेकर खूब अच्छी तरह जो है वो पीस लें, पाउडर की तरह बना लें। तो फिर चुटकी जो है चुटकी भर चूस लें तो ख़राबी गले की फ़ौरन दूर हो जाएगी और आपकी आवाज़ खुल जाएगी और आपका बेहतरीन गला दुरुस्त हो जाएगा। नाज़रीन, गले के अंदर जब ये नुस्खा जाएगा तो आपके गले को साफ़ कर देगा, जिसकी वजह से जहाँ से आवाज़ निकलती है वो जगह साफ़ हो जाएगी, तो आवाज़ अच्छी तरह साफ़ निकलेगी और गला दुरुस्त हो जाएगा आपका। गले के अंदर नमक और काली मिर्च जब जाएगा तो पानी पैदा हो जाएगा। तो इस तरह से ये इलाज करें नाज़रीन, बस एक चुटकी डालें और आवाज़ खुल जाएगी। नाज़रीन, लोगों का बहुत गला ख़राब रहता है, इसकी वजह से नज़ला भी उसको हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत मसला होता है, बहुत इरिटेशन हो रही होती है। तो अगर आप ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे, ये ज़्यादा मुश्किल भी नहीं और ज़्यादा महंगा भी नहीं, आसान सा नुस्खा है, आसानी से बन जाएगा और सस्ता ही नुस्खा है। ये चीज़ें घर में किचन में मौजूद होती हैं, तो आप ये चीज़ें लेकर इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके गले ठीक रहेगा, उससे कोई बीमारियां भी नहीं होने पाएंगी, गला आपका दुरुस्त रहेगा। तो नाज़रीन, ये नुस्खा इस्तेमाल करें,
काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। इसमें छोटी इलायची, सफ़ेद नमक और काली मिर्च, बस ये 3 चीज़ें। उनको पीस कर इनकी चुटकी बस चूसनी है, चुटकी भरकर चूसनी है बस। तो नाज़रीन, जो उल्मा वगैरह बयान करते हैं वो भी यही चूसते हैं। उनका गला इसलिए खुल जाता है और आवाज़ अच्छी तरह आती है। तो आप भी ये नुस्खा आजमाएं और इस्तेमाल करें। जो चीज़ें समझना है हमसे रब्ता करें। हमारा नंबर है 0300706187। अल्लाह हाफिज़। तो नाज़रीन, ये नुस्खा बहुत फ़ायदेमंद है, इस्तेमाल करें और फ़ायदा उठाएं। अल्लाह हाफिज़।